राहुल ई रिक्शा में आपका स्वागत है। देख सकते हैं इस गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है। गाड़ी चल रहा है लेकिन आवाज़ देख लिया आपने। और अभी खोल के आपको दिखाते हैं। इसमें मंदिर का ही प्रॉब्लम है, इसी कारण से इस तरह से ये आवाज़ कर रहा है। हेलो फ्रेंड, तो देख सकते हैं ये जो पिनियन है इसका दोनों साइड से ये देखिए खुल गया है और उसके बाद ये भी टूट गया है। यहाँ से देख सकते हैं ये टूट गया है और इसका टूटा हुआ हिस्सा अंदर में ही है। देखिए अभी निकालते हैं, आपको दिखाते हैं। ये देखिए ये इसका टूटा हुआ हिस्सा है जो कि इस तरीके से लगा हुआ रहता है, ऐसे लगा हुआ रहता है। ये देखिए, बाकी इसका एक्सल दोनों ठीक है, एक्सल दोनों ही ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ ये पूरा मंदिर सेट इसका न्यू लगेगा और हमारा गाड़ी ओके हो जाएगा। ये देख सकते हैं हमारा न्यू वाला मंदिर है और ये टूटा हुआ हमारा ये जो है पुराना वाला है। देख सकते हैं टूटा हुआ। फिटिंग करेंगे, बोन टाइट मार दी हैं तो इसे आप फिटिंग करेंगे, उसके बाद फिटिंग करके आपको दिखाते हैं।